ये है मॉकिंग बर्ड, जिसे कैक्टस किलर भी कहा जाता है, क्योंकि ये बड़े बड़े कैक्टस पर बैठकर पोटी करती है और इनके पोटी में होती है पीले रंग के रेगिस्तान के सबसे कीमती सीड्स। इन सीड्स का एक ही काम होता है, कैक्टस के होल में जाना। दिन के समय इनमें से एक टेंटिकल निकलता है और ये टेंटिकल कैक्टस के ऊपर छिपकर रात होने का इंतजार करता है। जैसे ही अंधेरा होता है तो कैक्टस सांस लेने के लिए अपने होल्स को ओपन करता है, जिसे ये ऑन ऑक्सीजन को निकालकर कार्बन डाइऑक्साइड अंदर ले सके। लेकिन उसी समय टेंटिकल्स होल में घुसकर कैक्टस को अंदर से खाने लगता है। फिर 1 साल बाद ये कैक्टस को चिरकर खूबसूरत सा फूल बन जाता है। इसके बाद दूसरे बर्ड इन्हें पॉलिनेट करते हैं और इनमें फल लग जाते हैं।